ये कहानी एक छोटे हिरन की है जो जंगल में अकेला रहता था। एक दिन छोटा हिरन नदी किनारे पानी पी रहा था, तभी उसका पैर कीचड़ में फंस गया। छोटा हिरन ने बहुत कोशिश की बाहर निकलने की, लेकिन निकल नहीं पाया और जोर जोर से रोने लगा। तभी पेड़ पर बैठी एक चिड़िया ने उसकी आवाज सुनकर उड़कर नीचे आई। चिड़िया ने अपने दोस्तों को बुलाया और सब मिलकर छोटे छोटे पत्थर कीचड़ में डालने लगे। पत्थर डालते डालते कीचड़ सख्त हो गया और छोटा हिरन बाहर निकल आया। हिरन ने चिड़िया का धन्यवाद किया और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। यदि आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।